बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज नई रेसिपी लेकर आई हूँ, आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। और आज बहुत ज़बरदस्त घर की चीज़ों से तैयार हो जाएगा। और आज हम बना रहे कस्टर्ड केक, बहुत मज़ेदार लज़्ज़तदार। हमने 2 कप हमने चीनी लिया है, 2 कप दूध लिया है, 2 कप हमने कस्टर्ड पाउडर लिया है वनीला, 2 कप हमने पिसा हुआ नारियल लिया, कोकोनट कह लें नारियल कह लें, और 2 कप हमने ज़ाफ़रान 1 पिंच हमने ज़ाफ़रान का लिया है। और कुछ ये हमारे पापे हैं, आज हम पापे से बनाएंगे केक और हम आपको दिखाएंगे कि ये कितना ज़बरदस्त बन सकता है। चलते हैं रेसिपी की तरफ। अच्छा व्यूअर्स, हमने सबसे पहले क्या करना है, जो 2 कप हमने चीनी लिया था, ये चीनी हमने पानी में डाल के शीरा बनाना है। शीरा हमने कोई चिपचिपा नहीं बनाना है। हमें थोड़ी थोड़ी सी खाली बस ऐसे हमारे हाथ में चिकना महसूस होना चाहिए। अब हम क्या करेंगे कि इसमें थोड़ा सा हम ये कलर डालेंगे, बस थोड़ा सा डालना है। अगर आपको नहीं डालना है तो कोई मसला नहीं है, ये तो सिर्फ ऐसे कलर के लिए थोड़ा सा मैंने इसमें डाला शीरे के अंदर। और इसमें हम दूध तैयार करेंगे, उस दूध के अंदर मैंने इलायची डाला हुआ है, वो मैं अभी आपको दिखा रही हूँ। अच्छा व्यूअर्स, मैंने 1 किलो दूध लिया है और इसको मैंने उबाल लिया है। थोड़ा सा टाइम बचाने के लिए मैंने आपको दिखाया नहीं था, लेकिन अब दिखा रही हूँ कि ये मैंने उबाल लिया दूध को। ठीक है, ये देखिए इसके अंदर मलाई वलाई सब आ चुका है। व्यूअर्स, ये 2 कप मैंने दूध लिया है। अब हम इस कस्टर्ड को हमने इसके अंदर घोलना है और बिल्कुल सही तरीके से। अब हम आस्ते आस्ते क्या करेंगे, पहले कस्टर्ड को घोल लेंगे, क्योंकि ये घोलने के बावजूद भी ये बैठ जाता है। व्यूअर्स, इसको हम क्या करेंगे कि अब हम इसको आस्ते आस्ते दूध में मिक्स करेंगे, बिल्कुल आस्ते आस्ते प्यार से। देखिए कस्टर्ड हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका और इतनी थिकनेस चाहिए था हमें, ये देखें ज़बरदस्त। व्यूअर्स, ये थोड़ा सा मलाई है, ठीक है, ये घर से ही निकाला है मैंने, ये इसके अंदर आपने ऐड कर देना है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप थोड़ा सा मक्खन भी डाल सकते हैं इसके अंदर। व्यूअर्स, देखिए कस्टर्ड तो बिल्कुल ठंडा हो चुका है और हमने क्या करना है कि इसके अंदर जो हमने थोड़ा सा ये केसर के धागे गीले करके रखे हुए थे वो हम इसके अंदर ऐड करेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास नहीं है तो कोई मसला नहीं है, इसके बगैर भी बन जाएगा। ये करना आप अपने तरीके से करें। और इसके ऊपर हमने जो शीरा बना के रखा था, थोड़ा थोड़ा शीरा हमने इसके अंदर ऐड करना है, इस तरीके से इसको गीला करना है। बहुत ज़बरदस्त चीज़ बनेगा, बहुत अच्छी चीज़ है ये, बनाएं आप, इंशाल्लाह आपको भी पसंद आएंगे। और उसके बाद ये गीला हो जाने के बाद हमने इसके अंदर क्या करना है कि कस्टर्ड का लेयर डालना है। व्यूअर्स, हमारा कस्टर्ड रस्क केक आप बनाएं अपने घर में, इंशाल्लाह आपको पसंद आएंगे और बहुत ज़बरदस्त। इससे अभी हम ठंडा करेंगे, कम से कम 2 से 3 घंटे हम इसको फ्रिज में रखेंगे और उसके बाद फिर हम आपको उसको डिश आउट करके दिखाएंगे।